morning to all the Sampurna students. Today we will do English of class 10th, chapter number 1. The book had saved the earth from the book Golden Rays. Okay, well, let's start the reading. Let's read about the characters here. Your historian who is telling the story is Lieutenant Iota. Great and mighty think tank, Sergeant Who. Apprentice Noodle. Offstage voice B.S. में कैप्टन ओमेगा, ये कैरेक्टर्स हैं इसमें, ठीक है, जो कि इस स्टोरी में वर्क कर रहे हैं, मीन्स रोल कर रहे हैं, ठीक है. रीड एंड फाइंड आउट व्हाई वाज द 20th सेंचुरी कॉल्ड द एरा ऑफ द बुक. ये क्वेश्चन आपको सर्च करना होगा, आप इसको नेट पे सर्च करिएगा. दिस इज द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, सो जस्ट सर्च इट आउट के 20th सेंचुरी को एरा ऑफ द बुक क्यों कहा गया है, उसमें वो बुक की शताब्दी क्यों कही गई है उसको. हु ट्राइड टू इन्वेड द अर्थ इन द 21st सेंचुरी, और अर्थ पे किसने इन्वेड करने की कोशिश की थी 21st सेंचुरी में, ठीक है. टाइम दिस इज 25th सेंचुरी. प्लेस द म्यूजियम ऑफ एंशंट हिस्ट्री डिपार्टमेंट ऑफ द 20th सेंचुरी ऑफ द प्लैनेट अर्थ. बिफोर राइज Spotless shines on historian who is sitting at the table downright on which is a movie projector. A sign on an easel beside her reads Museum of Ancient History, Department of the 20th Century. She stands and bows to audience. यहाँ पे जब play start होने से पहले ये सारी explanation दी गई है कि वो historian जो है खड़ी है, spotlight उसके ऊपर पड़ रही है, और वो मूवी प्रोजेक्टर के सामने है, और वो क्या बोल रही है, वो पढ़ रही है म्यूजियम ऑफ एंशंट हिस्ट्री डिपार्टमेंट ऑफ द 20th सेंचुरी. वो ऑडियंस के सामने खड़ी होती है और सर झुकाती है, बो करती है, मींस नाउ हिस्टोरियन. गुड आफ्टरनून, वेलकम टू आवर म्यूजियम ऑफ एंशंट हिस्ट्री एंड टू माई डिपार्टमेंट क्यूरियोसिटीज ऑफ द गुड ओल्ड Far off 20th century. The 20th century was often called the era of the book. In those days, there were books about everything. क्योंकि उस वक्त books हर चीज के ऊपर available थी, from anteaters to Zulus. Books taught people how to and when to and where to and why to. They illustrated, educated, punctuated and even decorated. But the strangest thing a book ever did was to save the earth. You haven't heard about the Martian invasion of 2014. TSK. What do they teach children nowadays? Well, you know, the invasion never really happened because a single book stopped it. What was the book, you ask? A noble encyclopedia? A tome about rockets and missiles? A secret file from outer space? No, it was none of those. It was, but here, let me turn on the historiscope and show you what happened many centuries ago in 2040. She turns on projector and points it left. Left curiosity spot projector ko turn kiya, spotlight on historian goes out. Ab historian ke upar se spotlight, okay, and comes up. Down left on think tank. अब think tank पर वो shift हो गई. Who is seated on a raised box, arms folded. He has a huge egg-shaped Henry. Henry means यहाँ पे egg-shaped Henry means उनका head जो है egg-shaped था, काफी बड़ा सा. And he wears a long robe decorated with stars and circles. उन्होंने बहुत ही बड़ा सा long robe, मतलब एक बड़ा ही चोगा जिसको कहते हैं, वो उन्होंने पहन रखा था काफी बड़ा सा. Apprentice Noodle stands beside him at an elaborate switchboard. So switchboard के पास Noodle stand थे, खड़े थे. A sign on an easel reads. Mars Space Control. Great and mighty think tank, Commander in Chief. Think tank यहाँ पे Commander in Chief है, head है, जो कि Earth पे attack करना चाहते थे. वो he started. Bows low before entering. थोड़ा सा झुके वो एंटर करने से पहले. नूडल, ओ ग्रेट एंड माइटी थिंक टैंक, मोस्ट पावरफुल इंटेलिजेंट क्रीचर इन द होल यूनिवर्स, व्हाट आर योर ऑर्डर्स. यहाँ पे नूडल पूछ रहा है अपना सर झुकाए हुए थिंक टैंक से
कि सर आप बहुत ही इंटेलिजेंट क्रिएचर हैं पूरी यूनिवर्स में, आप बताइए आपका कोई ऑर्डर है तो. थिंक टैंक पी विश्री बोला, यू लेफ्ट आउट पार्ट ऑफ माई सैल्यूटेशन, अप्रेंटिस नूडल गो ओवर द होल थिंग अगेन. थिंक टैंक गुस्से में बोलता है कि तुमने मुझे पूरी तरह से नहीं सैल्यूट किया, तुम्हें वापस से पूरा कुछ बोलना पड़ेगा. फिर नूडल वापस से स्टार्ट हो जाता है बोलना. देन ही सेज इट शैल बी डन सर, हाँ फिर से ये चीज़ की जाएगी सर, थोड़ा वो गाने के रूप में बोलता है. ओ ग्रेट एंड माइटी थिंक टैंक रूलर ऑफ मार्स, मतलब मार्स से ही ये लोग मंगल ग्रह से आए हुए थे ना, तो रूलर ऑफ मार्स एंड हर टू मून्स ही थे मोस्ट पावरफुल एंड इंटेलिजेंट क्रिएचर इन द होल यूनिवर्स. आउट ऑफ ब्रेथ अब गाना बंद होता है. वॉट आर योर ऑर्डर्स, अब आपका क्या ऑर्डर है मुझे बता दीजिए. ठीक है, तो यहाँ पे टोटल बताया जा रहा है कि थिंक टैंक एंट्री करते हैं, नूडल उनको रिस्पेक्टफुली सैल्यूट करते हैं. थिंक टैंक बोलते हैं दैट्स बेटर, अब अच्छा है. नूडल आई विश टू बी प्लेस्ड इन कम्युनिकेशन विथ आवर मैन स्पेस प्रो टू दैट रिडिकुलस लिटिल प्लैनेट वी आर गोइंग टू पुट अंडर आवर जनरस रूलरशिप. वॉट डू दे कॉल इट अगेन, मतलब यहाँ पे बात हो रही है कि थिंक टैंक तक उनको बोलता है नूडल वगैरह को कि अब हम तैयार हो सकते हैं, अब हमको तैयार हो जाना चाहिए वहाँ पे अटैक करने के लिए वो जो लिटिल प्लैनेट है. अब आप लोगों को पूछ रहे हैं वो लिटिल प्लैनेट था उसका क्या नाम था, वहाँ पे हम अपना रूलरशिप तैयार करेंगे उसको, उस प्लैनेट को क्या बोलते हैं. तो यहाँ पे नूडल आंसर दे रहा है अर्थ योर इंटेलिजेंस, मतलब अर्थ उसका नाम बता रहे हैं उस प्लैनेट का, लिटिल प्लैनेट का, कि उसका नाम अर्थ है. थिंक टैंक अर्थ ऑफ कोर्स, हाँ हाँ अर्थ ही है. यू सी हाउ इनसिग्निफिकेंट द प्लेस इज, बट फर्स्ट समथिंग इम्पॉर्टेंट माई मिरर आई विश टू कंसल्ट माई मिरर. वो बोलते हैं कि अब देखो उसके बारे में क्या क्या इम्पॉर्टेंट है बातें, जो भी अर्थ के बारे में इम्पॉर्टेंट बात है वो हमें मुझे आके बताओ. ठीक है, इनसिग्निफिकेंट मतलब निरर्थक, मतलब यूजलेस. यू सी हाउ इनसिग्निफिकेंट मतलब कितना यूजलेस प्लेस है वो, कितना बकवास है, और उसके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट खबरें हैं उसको रेडी करो. उससे पहले एक काम करो कि मेरा मिरर मेरे पास लेकर आओ. ठीक है, मैं उससे सलाह मांगना चाहता हूँ, उससे सलाह मशवरा करना चाहता हूँ मिरर से. नूडल इट शैल बी डन सर, हाँ ये आपके लिए किया जाएगा सर. उनको थिंक टैंक को वो मिरर पकड़ाता है. थिंक टैंक मिरर मिरर इन माई हैंड हु इज द मोस्ट फैंटास्टिकली इंटेलेक्चुअली गिफ्टेड बींग इन द लैंड. अब यहाँ पे वो बोल रहा है मतलब पूछ रहा है मिरर से कि यहाँ पे बताओ मुझे कि सबसे उत्कृष्ट रूप से कौन यहाँ पे मतलब बहुत ही अच्छा इंसान है, बहुत ही प्रभावशाली इंसान है, और बहुत ही गॉड मतलब एक तरह से इंटेलेक्चुअली गिफ्टेड बींग है, पर्सन है, तो वो कौन है. लेकिन पीछे से आवाज़ आती है ऑफ स्टेज वॉइस, यू सर मतलब आप हो सर. थिंक टैंक स्मैकिंग मिरर, और फिर वो बोलता है क्विकर आंसर, क्विकर नेक्स्ट टाइम. चलो इस बार तो तुमने आंसर दे दिया लेकिन अगली बार से थोड़ा और जल्दी आंसर देना. आई हेट अ स्लो मिरर, मैं धीरे काम करने वाले मिरर से नफरत करता हूँ. ही एडमायर्स हिमसेल्फ इन द मिरर, वो अपने आप की तारीफ करता है मिरर के अंदर. आ देयर आई एम, आ मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ, मैं यहाँ हूँ. आर वी मार्शियंस नॉट अ हैंडसम रेस, यहाँ पे पूछ रहा है वो कि क्या हम मंगल ग्रह के प्राणी हैं, बहुत ही हैंडसम रेस है मतलब हमारी. सो मच मोर अट्रैक्टिव दैन दोज अगली अर्थलिंग्स विद देयर टाइनी हेड्स. नूडल यू कीप ऑन एक्सरसाइजिंग योर माइंड एंड सम डे यू विल हैव अ बलून ब्रेन जस्ट लाइक माइन. अब यहाँ पे थिंक टैंक जो है नूडल को कह रहा है कि ये जो छोटे छोटे सर वाले अर्थलिंग्स मतलब अर्थ पे रहने वाले लोग हैं, ये लोग कितने बकवास लगते हैं, कितने बेकार लगते हैं, अट्रैक्टिव भी नहीं लगते, बदसूरत होते हैं. और नूडल अगर तुम इसी तरह प्रैक्टिस करते रहोगे, अपने दिमाग को चलाते रहोगे, तो डेफिनेटली एक दिन तुम्हारा भी जो हेड है मेरी तरह खूबसूरत बलून जैसा हो जाएगा. नूडल ओ आई होप सो सर, मतलब वो बोल रहा है कि आई होप सो, हो सकता है मेरे साथ भी ऐसा हो, मैं भी ऐसा चाहता हूँ. माइटी थिंक टैंक आई होप सो. थिंक टैंक नाउ कॉन्टैक्ट द स्पेस ग्रोब, अब वो बोलता है कि स्पेस ग्रोब से कॉन्टैक्ट करो. देन आई वॉन्ट टू इन्वेड दैट प्रिमिटिव बॉल ऑफ मड कॉल्ड अर्थ बिफोर लंच, अब वो बोलते हैं कि मैं इन्वेड करना चाहता हूँ प्रिमिटिव बॉल में. प्रिमिटिव बॉल किसके लिए कहा गया है,
अर्थ के लिए कि अर्थ वो जो कीचड़ वाला होल अर्थ है उसमें हम एंट्री करना चाहते हैं, इन्वेड करना चाहते हैं। इन्वेड मीन्स जबरदस्ती कहीं घुस जाना, जैसे अपन हम पढ़ते हैं उसमें हिस्ट्री में कि इन्वेडर्स आते हैं, तो वो सारे जो अंदर घुसपैठ जिसको कहते हैं, जो जबरदस्ती कहीं एंटर कर जाते हैं, उन्हें हम इन्वेडर कहते हैं। ठीक है, तो ये चाहते हैं इन्वेड करना किसमें, प्रिमिटिव बॉल ऑफ मड, एक जो गोल चक्र है वर्गा मतलब जो गोल चीज है अर्थ, उसके अंदर घुसना चाहते हैं, जाना चाहते हैं लंच के पहले। नूडल इट शैल बी डेंस, वो बोलते कि हाँ ठीक है सर ये हो जाएगा। ही आर जस्ट लिवर्स ऑन स्विच बोर्ड इलेक्ट्रॉनिक बसेस एंड बीप्स आर हर्ड एज द कर्टन्स ओपन्स। नाउ सीन टू, व्हाट गेसेस आर मेड बाय थिंक टैंक अबाउट द बुक्स फाउंड ऑन अर्थ। अब यहाँ पे इस सीन टू में आपको पता चलेगा कि अर्थ पे जो बुक्स उन्होंने देखी, जो थिंक टैंक ने बुक्स देखी, वो उसको देखकर उसको पढ़ के वो क्या गेसेस लगा रहे होते हैं, वो क्या अंदाजा लगाते हैं। टाइम क्या टाइम है, अ फ्यू सेकेंड्स लेटर, कुछ ही सेकेंड्स बाद की बात है ये। प्लेस अब जगह कौन सी है, मार्स स्पेस कंट्रोल एंड सेंटर वाइल पब्लिक लाइब्रेरी। अब ये लोग अर्थ पे सेंटर वाइल पब्लिक लाइब्रेरी में पहुंच जाएंगे इस सीन में आगे प्रोसेस करते समय। एट राइज कैप्टन ओमेगा स्टैंड्स एट सेंटर opening and closing card catalog drawers in a confused fashion. Lieutenant Iota is up left counting books in a bookcase. अब ये लोग कहाँ पहुँच गए, ये लोग सेंटर वाइल लाइब्रेरी पहुँच गए, पब्लिक लाइब्रेरी में पहुँच गए। इनके लिए बिल्कुल न्यू प्लेस है, इनको कुछ भी नहीं पता, बस ये बुक्स उलट पलट रहे हैं, वो देख रहे हैं, बुक केसेस देख रहे हैं। सर्जेंट ओप इज एट राइट ओपनिंग एंड क्लोजिंग अ बुक टर्निंग इट अपसाइड डाउन शेकिंग इट एंड देन रिफलिंग द पेजेस एंड शेकिंग हिज हेड। अब वो ये सारे के सारे ये बुक्स देख के, बुक केसेस देख के इतने कन्फ्यूज हो रहे हैं, कोई बुक उलट पलट रहा है, कोई इधर उधर देख रहा है, कोई बुक खोल रहा है बंद कर रहा है, ये उसको हिला डुला रहे हैं इनको, और इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ पे क्या चीज़ें हैं। ये अपने सर को ये लोग हिला रहे हैं, सर्जेंट वो अपने सर को हिला रहे हैं, इनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। नाउ नूडल आई हैव अ क्लोज साइटिंग of the space crew sir, think tank puts on a pair of enormous goggles and turns towards the stage to watch. They seem to have entered some sort of earth structure. अब इनके दिमाग में आ रहा है कि ये लोग कहीं अर्थ के अंदर एंटर कर चुके हैं। थिंक टैंक एक्सलेंट, मेक वॉइस कॉन्टैक्ट, चलो वॉइस कॉन्टैक्ट बनाओ फटाफट से, बहुत अच्छी बात है ये। नूडल माइक्रोफोन में बोलते हुए, मार्स स्पेस कंट्रोल कॉलिंग द क्रू ऑफ प्रोब वन। अब ये किसको कॉलिंग कर रहे हैं, किससे बात करना चाहते हैं, क्रू ऑफ प्रोब से। मार्स स्पेस कंट्रोल कॉलिंग द क्रू ऑफ प्रोब वन, कम इन कैप्टन ओमेगा एंड गिव अस योर लोकेशन। कैप्टन ओमेगा के लिए कहा जा रहा है कि अब आप हमें अपनी लोकेशन का पता बताइए। स्पेस में आपस में एक दूसरे से कॉन्टैक्ट करने के लिए क्या करते हैं, तो वही सब हो रहा है यहाँ पे। ओमेगा स्पीकिंग इन टू अ डिस्क विच इज ऑन अ चेन अराउंड हर नेक, मीन्स एक तरह से ईयरफोन कह सकते हैं, ईयरफोन में वो बोल रहे हैं, बोल रही है ओमेगा जो है। कैप्टन ओमेगा टू मार्स स्पेस कंट्रोल, मतलब वो स्पेस कंट्रोल में बातें कर रहे हैं कि स्पेस कंट्रोल से हम बात कर रहे हैं। लिटिल आयोटा सर्जेंट टू एंड आई हैव अराइव्ड ऑन अर्थ विदाउट इंसिडेंट, मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है, हम सब यहाँ पे पहुँच गए हैं अर्थ पे, आराम से पहुंच गए बिना किसी परेशानी के। वी हैव टेकन शेल्टर इन दिस, इस रूम को इंडिकेट करते हुए कि हम यहाँ पे एंटर कर चुके हैं। दिस स्क्वायर प्लेस, स्क्वायर प्लेस, अब आप रूम्स वगैरह आप देखते हो तो स्क्वायर और रेक्टेंगल ही होता है ना, तो ये बता रहे कि हम स्क्वायर प्लेस पे पहुंच चुके हैं अर्थ पे। हैव यू एनी आइडिया वेयर वी आर लिटिल आयोटा, वो कहते हैं आयोटा आपको आइडिया है क्या कि हम कहाँ पहुँचे हुए हैं, कहाँ पर हैं। I can't figure it out. Iota कहते हैं I don't know कि हम कहाँ पर हैं कैप्टन। I've counted 2000 of these peculiar items. मैंने यहाँ पे काउंट किया कि 2000 peculiar items हैं यहाँ पे। This place must be some sort of a storage barn. उनके हिसाब से ये कोई place है जहाँ पे स्टोर किया जाता है चीज़ें। What do you think, Sergeant Oop? अब वो Sergeant Oop से पूछ रही कि क्या आपको क्या लगता है। वो बोलते हैं I haven't a clue. मुझे कोई भी आइडिया नहीं है, कोई हिंट नहीं है। I've been to seven galaxies. मैं 7 galaxies पर गया हूँ
आकाशगंगा जिसको कहते हैं, हम सेवन गैलेक्सीज पर गया हूँ मैं, बट आई नेवर सीन एनीथिंग लाइक दिस, मैं कहीं भी ऐसा कुछ भी नहीं देखा मैंने. मे बी दैट देयर हैट्स, हो सकता है ये हैट्स हों. वो एक बुक को ओपन करते हैं और उसको अपने सर पे रख लेते हैं. से मे बी दिस इज अ हैबरडैशरी. अब उनको लग रहा है कि ये हैबरडैशरी है. थिंक टैंक बोलते हैं नाउ, ओमेगा बोलती हैं, Perhaps the great and mighty think tank will give us the benefit of his thought on the matter. अब यहाँ पे ओमेगा बोलती हैं कि हो सकता है, अब हमें तो नहीं समझ में आ रहा, लेकिन हो सकता है कि थिंक टैंक जो है हमें इसके बारे में कुछ इन्फॉर्म कर सके, कुछ बता सके. ठीक है, फिर क्या होता है, ये आपको यहाँ पे हैबरडैशरी का मतलब होता है एक दुकान, बिसाती की दुकान जिसको कहते हैं. ठीक है, तो यहाँ पे अब ये कंफ्यूज है सारे कि हम कहाँ पहुँच गए. तो अब ये सारे सोच रहे हैं कि थिंक टैंक उन्हें करेक्ट आंसर देगा कि हम कहाँ हैं एक्चुअली. थिंक टैंक बोलता है एलिमेंट्री माई डियर ओमेगा. अब थिंक टैंक बोलता है कि एक एलिमेंट्री है. एलिमेंट्री क्या होता है, मूलभूत. ठीक है, मूलभूत को हम एलिमेंट्री बोलते हैं. डियर ओमेगा, ओमेगा को बोलते हैं कि ये एलिमेंट्री. होल्ड वन ऑफ द आइटम्स अप सो दैट आई मे व्यू इट क्लोजली. एक आइटम को उठाओ और उसको मेरे पास लेकर आओ ताकि मैं उसको क्लोजली रीड कर सकूं कि वो एक्चुअली क्या चीज़ है. ओमेगा होल्ड्स अ बुक ऑन द पाम ऑफ हर हैंड. यस यस आई अंडरस्टैंड नाउ. अब थिंक टैंक कह रहे हैं कि हाँ हाँ मुझे समझ में आ गया अब ये क्या है. सिंस अर्थ क्रीचर्स आर ऑलवेज ईटिंग. अब अर्थ क्रीचर्स हमेशा खाते रहते हैं. द प्लेस इन विच यू फाइंड योर सेल्फ इज अनडाउटेडली अ क्रूड रिफ्रेशमेंट स्टैंड. ये खाने पीने वाली जगह है क्योंकि अर्थ के लोग हमेशा खाते पीते रहते हैं. ठीक है, अर्थ के लोग खाते पीते रहते हैं. नाउ टू अयोटा एंड ऊ, ही सेज वी आर इन अ रिफ्रेशमेंट स्टैंड. अब ये कह रहे हैं कि हम यहाँ पे रिफ्रेशमेंट स्टैंड में खड़े हैं, मतलब खाने पीने वाली जगह पे. वेल द अर्थलिंग सर्टेनली हैव अ स्ट्रेंज डाइट. और अर्थ के लोगों की डाइट ही बहुत ही स्ट्रेंज होती है. नाउ थिंक टैंक इज सेइंग That item in your hand is called a sandwich. जो हाथ में तुम्हारे ये जो आइटम पकड़ा है तुमने, इसको सैंडविच बोलते हैं. ओमेगा सैंडविच, आयोटा भी बोलते हैं सैंडविच, ऊ बोलता है ओ सैंडविच. थिंक टैंक कहते हैं सैंडविचेस आर द मेन स्टैपल ऑफ अर्थ डाइट. ये बोल रहे हैं कि जो थिंक टैंक है बोल रहे हैं कि ये जो अर्थ की डाइट होती है ये सैंडविचेस उसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है. मतलब ये लोग सबसे ज़्यादा मुख्य भोजन, इनका स्टैपल मीन्स होता है मुख्य भोजन, मतलब इम्पॉर्टेंट भोजन जो है इनका सैंडविचेज ही होते हैं. लुक एट इट क्लोजली, उसको पास से देखो. देयर आर टू स्लाइसेस ऑफ व्हाट इज कॉल्ड ब्रेड एंड बिटवीन देम इज सम सॉर्ट ऑफ फिलिंग. अब ये जो सैंडविचेस होते हैं ये टू स्लाइसेस होते हैं जो अब एक दूसरे के ऊपर सैंडविच्ड होते हैं और इनके अंदर कुछ फिलिंग भरी जाती है. ओमेगा That is correct, sir. हाँ आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं सर. Now think tank. To confirm my opinion, I order you to eat it. अब ये मैं अपना opinion confirm करने के लिए मैं चाहता हूँ कि तुम इसको खाओ. Omega, eat it. Gulping, मतलब बहुत ही अजीब तरीके से बोलती है. Eat it. Think tank बोलता है Do you doubt the mighty think tank? क्या तुम think tank पर शक कर रही हो? Omega, oh no no. But poor Lieutenant Iota has Not had her breakfast, Lieutenant Iota. I order you to eat this sandwich. Now, अब Omega उसको बोलती है Iota को, Lieutenant Iota को, कि अब तुम खाओ क्योंकि तुमने breakfast नहीं किया है. Iota बिल्कुल dubiously बोलती है Eat it. Oh Captain, it's a very great honor to be the first Martian to eat a sandwich. I'm sure, but how can I be so impolite as to eat before my surgeon? अब यहाँ पे आयोटा बोलती है कि मैं ये खा सकती हूँ, मैं तो खुश होंगी कि मैं फर्स्ट मार्शियन बनूंगी इस सैंडविच को खाने के लिए. मार्शियन मीन्स जो मंगल ग्रह के लोग हैं उनको कहते हैं कि मैं फर्स्ट मार्शियन बनूंगी जो कि ये सैंडविच खाऊंगी, लेकिन ये मेरे लिए सही नहीं होगा, ये इम्पोलाइट होगा अगर मेरे सर्जन के पहले मैं खा लूँ. तो वो उसको सर्जेंट हुक को हैंड ओवर कर देती है उस बुक को. सर्जेंट हुक, आई ऑर्डर यू टू ईट द सैंडविच इमिडिएटली. आप इस सैंडविच को इमिडिएटली खा लीजिए. हुक, ल्यूटिनेंट, मी ल्यूटिनेंट, मैं खाऊंगी ल्यूटिनेंट. आयोटा ओमेगा,
फॉर द ग्लोरी ऑफ मार्स हु, क्योंकि मतलब मार्स की रक्षा के लिए, मार्स के लिए आप, मार्स की ग्लोरी के लिए आपको ये खाना पड़ेगा. यस ऑफ कोर्स इमीडिएटली ही ओपन्स विद माउथ, हिज माउथ वाइड, अपने मुंह को उसने बड़ा सा खोला. ओमेगा एंड आयोटा वॉच हिम ब्रेथलेसली, और उसको ओमेगा और आयोटा बहुत ही ध्यान से देखने लग गए ब्रेथलेसली. ही बाइट्स डाउन ऑन अ कॉर्नर ऑफ द बुक, उसने बुक के कॉर्नर को कट किया, बाइट किया. एंड पैलेटोनाइम्स chewing and swallowing while making terrible faces. अब वो क्या कर रहा है, उसको chew कर रहा है, स्वैलो किया उसने और बहुत ही terrible faces बना रहा था ओमेगा. वेल ऊ आयोटा, वेल ऊ कफ्स, ऊप को खांसी आने लग गई. ओमेगा एंड आयोटा पाउंड हिम ऑन द बैक, उसके पीठ पे थपथपाने लग गए दोनों के दोनों. थिंक टैंक, वॉज इट नॉट डिलिशियस सर्जन टू, क्या वो टेस्टी डिलिशियस नहीं था सर्जन टू. अब वो क्या कहता है, दैट इज करेक्ट सर, इट वॉज नॉट डिलिशियस, अच्छा नहीं था. आई डोंट नो हाउ द अर्थलिंग्स कैन गेट दो सैंडविचेस डाउन विदाउट वाटर, किस तरीके से बिना पानी के अर्थलिंग्स इसको खा लेते हैं सैंडविच को. दे आर ड्राई एज मार्शियन डस्ट, और ये बिल्कुल मार्स के डस्ट की तरह बिल्कुल ड्राई है. नूडल सर, सर ग्रेट एंड माइटी थिंक टैंक, I beg your pardon, but an insignificant bit of data floated into my mind about those sandwiches. Noodle बोल रहा है कि मेरे दिमाग में एक बात आई है इस sandwiches के regarding. Think tank, I can't be worth much, but go ahead. मैं सुनना नहीं चाहता लेकिन फिर भी आगे बढ़ूँ. Give us your trifling bit of data. चलो दे दो जो भी तुम बोलना चाहते हो. टेरिबल, और जब भी वो ट्रिफलिंग मीन्स महत्वहीन, मतलब जो लीस्ट इम्पॉर्टेंट होता है, ट्रिफलिंग मीन्स जो लीस्ट इम्पॉर्टेंट होता है उसके लिए कहा गया है. तो तुम जो तुम्हारा अनइम्पॉर्टेंट बात है उसको, उस डेटा को बताओ. नूडल वेल सर, आई हैव सीन सर्वेयर फिल्म्स ऑफ दोज सैंडविचेस, मैंने बहुत सारी सैंडविचेस की देखी है मूवीज, मीन्स फिल्म्स देखी है. I noticed that the earthlings did not eat them. मैंने देखा है कि earthlings इसको खाते नहीं है. They used them as some sort of communication device. और इसको as a communication device earthlings use करते हैं. Think tank. Naturally, that was my next point. हाँ, ये मेरा next point था. These are actually communication sandwiches. ये communication sandwiches हैं actually. Think tank is never wrong. Think tank कभी भी गलत नहीं होता. Who is never wrong? Saluting, great and mighty think tank is never wrong. Think tank. Therefore, I order you to listen to them. अब इसको अब communication का जरिया है ये, तो इसको तुमको सुनना पड़ेगा. Listen to them. सुनो उसे. Omega कहती है Iota and Oob. सब एक दूसरे से puzzling तरीके से बोलते हैं. Listen to them. Think tank. Do you have marbles in your ears? I said listen to them. क्या तुम्हारे कानों में पत्थर पड़े हुए हैं, इसको ध्यान से सुनो. मार्शियंस आई बो, वेरी गुड. और सारे मार्शियंस जो हैं बो करने लगे, उनके आगे झुकने लगे. ओमेगा इट शैल बी डन सर, हाँ हो जाएगा सर ये काम. टेक ईच टेक टू बुक्स फ्रॉम द केस एंड होल्ड देम टू देयर ईयर्स लिसनिंग इंटेंटली, और सब ने दो दो बुक्स पकड़ी और उसको ध्यान से निकाल के पास ले जाके सुनने लगे. आयोटा विस्परिंग टू ओमेगा, मतलब आयोटा जो है ओमेगा से कहती है डू यू हियर एनीथिंग, क्या तुमको कुछ सुनाई दे रहा है. आयोटा विस्परिंग बैक, वापस से आंसर देते हुए नथिंग. डू यू हियर एनीथिंग, क्या तुमको कुछ सुनाई दे रहा है. वो बोलते हैं नो नॉट अ थिंग, मुझे कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा है. ओमेगा एंड आयोटा जंप इन फ्राइट, और दोनों डर के मारे उछलने लगे. ओमेगा एंड आयोटा मीन्स लाइक दिस, दे स्लोली इंटेंटली अगेन लिसन इंटेंटली. Then think tank. Well, report to me. What do you hear? अब वो कहते हैं कि अब बताओ मुझे क्या तुमने सुना. Omega, nothing sir. Perhaps we are not on the correct frequency. हो सकता है कि हमारी frequency सही नहीं हो. हम बहुत तेज सुनते हैं शायद, और earthlings जो हैं बहुत धीरे सुन सकते हैं, इसलिए इनकी communication की जो आवाज़ें हैं बहुत ही धीरे हैं. Iota, nothing sir. Perhaps the earthlings have sharper ears, हमसे तेज कान है उनके earthlings के, as we do, जिस तरह के हमारे हैं, हमसे भी तेज कान है. I don't hear a thing, मुझे कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा. Maybe these sandwiches don't make sounds, हो सकता है ये sounds नहीं बनाते होंगे. Think tank, what?
Does somebody suggest the mighty think tank has made a mistake? क्या कोई कह रहा है क्या कि mighty think tank wrong है, उन्होंने गलती कर दी? Omega, oh no sir, no, no sir. We'll keep listening. हम सुनते रहेंगे इसको. Noodle, please excuse me. Your brilliance, please excuse करिए हमें. But a cloudy piece of information is twirling around in my head. फिर से मेरे दिमाग में एक बात आई है. Think tank, well, twirl it out. बोलो फिर नूडल एंड आई विल क्लेरिफाई इट फॉर यू, और फिर मैं तुम्हें उसके क्लेरिफिकेशन दूंगा. आई सीम टू रिकॉल दैट द अर्थलिंग्स डिड नॉट लिसन टू द सैंडविचेस, दे ओपन देम एंड वॉच देम. नाउ नूडल अब बता रहे हैं कि अर्थलिंग्स इसको सुनते नहीं है सैंडविचेस को, ये बल्कि उसको देखते हैं ध्यान से और बस खोलते हैं और उसको ध्यान से देखते हैं. थिंक टैंक बोलता है येस दिस इज क्वाइट करेक्ट, आई क्लेरिफाई दैट फॉर यू कैप्टन ओमेगा, मैं इसको आपको क्लियर करता हूँ, ये बिल्कुल सही है. दो सैंडविचेज आर नॉट फॉर कम्युनिकेशन, ये कम्युनिकेशन के लिए नहीं है. दे आर फॉर आई कम्युनिकेशन, ये कम्युनिकेशन के लिए नहीं है बट ये आई कम्युनिकेशन के लिए, क्योंकि इसको लोग देखते हैं बहुत ध्यान से. ठीक है, नाउ कैप्टन ओमेगा टेक दैट लार्ज कलरफुल सैंडविच ओवर देयर. It appears to be important. ये important लग रहा है वो जो colorful वहाँ पे एक sandwich पड़ा है उसको देखो Omega, Captain Omega, और अब बताओ मुझे तुमने उसमें क्या observe किया. Omega picks up a very large volume of Mother Goose, holding it so that the audience can see the title. ताकि उसके title को audience देख सके, क्योंकि ये play हो रहा है तो book को बिल्कुल सामने रखा गया ताकि audience उसको देख सके उस book की title को. Iota looks over her shoulder, left shoulder and Oop peers over her right shoulder. अब Iota और Oop उसके left और right में आके कंधों के पास उसको देखने लग गए. It appears to contain picture of earthlings. Omega कह रही है कि इसमें हो सकता है earthling के pictures हैं. Iota, there seems to be some sort of code. इसमें कोई code type का कुछ है. Think tank. Sharply interested. Code? अच्छा, code है इसमें? I told you this was important. मैंने कहा था कि बहुत important है. Describe the code. Code को describe करो. Oh, it's little lines and squiggles and dots. Thousands of them alongside the pictures. अब यहाँ पे बता रहे कि बहुत सारे, अब उसको describe कर रहे हैं book को, कर रही है कि यहाँ पे ये जो book है इसके अंदर pictures बनी है, बहुत सारे dots हैं और इस पे चीज़ें बनी हुई हैं. ये सारा कुछ अजीब ही सब कुछ लग रहा था उनको. देन दे स्टार्ट, वो कह रहे हैं कि टेढ़ी मेढ़ी, स्क्विगल्स मीन्स टेढ़ी मेढ़ी लाइनें जो होती हैं उसको स्क्विगल बोलते हैं, टेढ़ी मेढ़ी लाइनें. ठीक है, तो वो कहती है कि ये सारी कुछ इस पे टेढ़ी मेढ़ी लाइनें और छोटी छोटी लाइनें बनी हैं, कुछ डॉट्स हैं और बहुत सारे इसमें थाउजेंड्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ डॉट्स एंड स्क्विगल्स हैं और इस पिक्चर के बगल में. थिंक टैंक कहता है परहैप्स द अर्थलिंग्स आर नॉट एज प्रिमिटिव एज वी हैव थॉट. हम अब मुझे ऐसा लग रहा है कि अर्थलिंग इतने भी प्रिमिटिव नहीं है जितना हमने सोचा था. वी मस्ट ब्रेक द कोड, हमें ब्रेक करना पड़ेगा इस कोड को. नूडल, फॉरगिव मी योर क्लेवरनेस बट डिड नॉट द केमिकल डिपार्टमेंट गिव आवर स्पेस पीपल विटामिन टू इंक्रीज देयर इंटेलिजेंस. यहाँ पे नूडल बोल रहा है कि हमें स्पेस जो डिपार्टमेंट है, केमिकल डिपार्टमेंट, इन्होंने कोई विटामिन नहीं दिया हमें ताकि हम अपने इंटेलिजेंस को बढ़ा सकें. थिंक टैंक स्टॉप, अ थॉट ऑफ मैग्निफिसेंट ब्रिलियंस हैज कम टू मी. अब यहाँ पे आपको वो अचानक से थिंक टैंक बोलता है कि मेरे दिमाग में एक बहुत ही अच्छा विचार आया है. स्पेस पीपल, आवर केमिकल डिपार्टमेंट हैज गिवन यू विटामिन, यू इंक्रीज योर intelligence, take them immediately and then watch the sandwich. अब उसको उन लोगों को ऑर्डर देता है थिंक टैंक कि जल्दी से वो विटामिन मंगवाओ और उसको खाओ. ठीक है, और खा के मुझे जल्दी बताओ कि क्या तुमने इसमें देखा और क्या समझ में आ रहा है, मुझे इसकी पूरी डिटेल चाहिए. ठीक है, देन ओमेगा बोलती है इट शैल बी डन सर. हाँ, ये हो जाएगा सर, आप चिंता ना करें. रिमूव विटामिन, Crew takes vitamins from boxes on their belts. अब belts में जो boxes थे उनमें से vitamins निकाल के वो सारे खाने लगते हैं. Present vitamins, उन्होंने सबको vitamins दिया. Swallow vitamins, उस vitamins को घोटा. Vitamins मतलब they pop the vitamins into their mouths and gulp simultaneously. They open their eyes wide, अपनी आँखें बहुत बड़ी बड़ी कर ली उन्होंने. Their head shake, उनके
सर हिलने लगे एंड दे पुट देयर हैंड्स टू देयर फोरहेड्स और उन्होंने अपने फोरहेड पर हाथ रखा. देन थिंक दैट एक्सलेंट नाउ जस्टिफाई दैट कोड मीन्स आप वो कह रहे हैं कि अब इसको खोलो अब मतलब ये जो लिखा हुआ है उसको समझने की कोशिश करो और उसके बारे में मुझे पूरी बात बताओ कि क्या कोड में लिखा हुआ है. ऑल इट शैल बी डन सर अब सारे बोल रहे हैं कि हाँ ये होगा सर. दे फ्राउन ओवर द बुक टर्निंग पेजेस यह फ्राउन मीन्स तैयारी चढ़ना चढ़ाना मतलब तैयार होना. तो वो सारे बिल्कुल चढ़ने लग गए बुक के ऊपर उसको पेजेस पलट पलट के. ओमेगा कहती है आहा आयोटा ओहो ओ हा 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 लाइक दिस दे आर सेइंग थिंग टैंक व्हाट डज इट से क्या कह रहा है ये बुक क्या है इसमें सैंडविच में टेल मी दिस इंस्टेंट अभी बताओ मुझे ट्रांसक्राइब ओमेगा इसको चेंज करो कोड को बताओ मुझे क्या लिखा है. ओमेगा यस सर मैं बताती हूँ. शी रीड्स विद ग्रेट सीरियसनेस मिस्ट्रेस मैरी क्वाइट कॉन्ट्रेरी हाउ डज योर गार्डन ग्रो with cuckoo shells and silver bells and pretty maids all in a row. This is actually a poem of nursery books. Okay, this is, these are all nursery rhymes. Ooh, ha ha ha, imagine that pretty maids growing in a garden. अब ये बोल रहा है और वो भी यहाँ पे मजाक उड़ा रहा है कि प्रिटी मेड्स इमेजिन करो कि प्रिटी मेड्स जो है गार्डन में ग्रो हो रही हूँ उग रही हूँ मतलब पैदा हो रही हूँ. थिंक टैंक स्टॉप This is no time of on levity. ये मजाक करने का time नहीं है यहाँ मजाक करने हम नहीं आए हैं हम यहाँ पे काम करने आए हैं जो मैंने कहा है उस चीज़ को सॉल्व करो. चंचलता का time नहीं है levity means चंचलता करना मजाक करना. Don't you realize the seriousness of this discovery? क्या आपको यहाँ पे इसकी seriousness समझ में नहीं आ रही इस discovery की. The earthlings have discovered how to combine agriculture and mining. अर्थलिंग्स को ये पता है कि किस तरीके से एग्रीकल्चर और माइनिंग को कंबाइन किया जा सकता है. दे कैन एक्चुअली ग्रो क्रॉप्स ऑफ रेयर मेटल्स सच एज सिल्वर और उनको इतना भी आता है कि वो ग्रो क्रॉप्स ग्रो कर सकते हैं सिल्वर के जैसा. सिल्वर क्रॉप को भी ग्रो कर सकते हैं बहुत हार्ड होता है हार्ड चीज़ों को भी वो उगा सकते हैं. एंड कॉपर शेल्स जो कि बहुत ही हार्ड होते हैं उनको भी ग्रो कर सकते हैं. दे कैन ग्रो हाई एक्सप्लोसिव वो एक्सप्लोसिव्स को भी उगा सकते हैं ग्रो कर सकते हैं. नूडल कॉन्टैक्ट आर इन्वेजन फ्लीट अब वो कह रहे हैं थिंक टैंक कि नूडल अपने इन्वेजन फ्लीट को कॉन्टैक्ट करो. नूडल दे आर रेडी टू गो डाउन एंड टेक ओवर अर्थ सर और वो कह रहे हैं कि हाँ वो ऑलरेडी रेडी हैं अर्थ पर जाने के लिए और उस पर टेक ओवर करने के लिए. थिंक टैंक टेल देम टू होल्ड उनको बोलो कि वो रुक जाए. Tell them new information has come to us about Earth. Iota transcribe. अब वो बोल रहा है कि उन लोगों को रोको पहले और उनको बोलो कि हमें अर्थ के बारे में और नई इन्फॉर्मेशन मिली है और वो आयोटा को बोलते हैं कि आगे कोड एक्सप्लेन करो. आयोटा बोलती है यस सर. हे डिडल डिडल द कैट एंड द फिडल द काउ जंप्ड ओवर द मून द लिटिल डॉग लाफ्ड टू सी सच स्पोर्ट एंड द डिश रैन अवे विद द स्पून. This is all poem. Here it is rhyming words, moon, spoon, like this. Diddle, fiddle, this is a poem. This is nursery rhyme. Then Oop bolta hai, the dish ran away with the spoon. Ab yahan pe wo aashya se hans ke bolta hai ki are ek plate spoon ke sang kaise daud gayi, bhag gayi. Ab think tank bolta hai, cease laughter, stop laughing, desist. This is more and more alarming. ये और भी confusing होता जा रहा है. The earthlings have reached a high level of civilization. मतलब अर्थ के लोग इतना ज़्यादा विकसित हो गए इतना ज़्यादा आगे बढ़ चुके हैं प्रोग्रेसिव हो चुके हैं ये इतना सिविलाइजेशन को आगे बढ़ा चुके हैं. Didn't you hear? आपको सुनाई नहीं देता. They have taught their domesticated animals musical culture and space techniques. अब ये बोल रहे हैं कि अब ये लोग इन्होंने तो अपने domesticated animals को म्यूजिकल कल्चर और स्पेस टेक्निक्स भी सिखा दिया है. इवन देयर डॉग्स हैव अ सेंस ऑफ ह्यूमर और उनके इवन डॉग्स में भी सेंस ऑफ ह्यूमर है. व्हाई एट दिस वेरी मोमेंट दे मे बी लॉन्चिंग एन इंटर प्लेनेटरी अटैक ऑफ मिलियंस ऑफ काउज नोटिफाई द इन्वेजन फ्लीट नो इन्वेजन टूडे ट्रांसक्राइब द नेक्स्ट कोड. ये मना कर रहा है थिंक टैंक कि अभी इन्वेजन नहीं होगा अभी हमको अर्थ में
अर्थ के अंदर अटैक नहीं करना है. इंटरप्लैनेटरी मतलब इंटरप्लैनेटरी अटैक मीन्स एक प्लैनेट दूसरे प्लैनेट पे अटैक कर रहा है, तो हमें अभी वो नहीं करना है. स्टॉप फॉर वाइल, इसको स्टॉप करो. अब ओक को बोलते हैं कि आगे ट्रांसक्राइब करो कोड को, तो ओक करता है यस सर. हम्प्टी डम्प्टी सेट ऑन द वॉल, हम्प्टी डम्प्टी हैड अ ग्रेट फॉल, ऑल द किंग्स हॉर्सेस एंड ऑल द किंग्स मेन कैनॉट पुट हम्प्टी टुगेदर, हम्प्टी डम्प्टी टुगेदर अगेन. ओ लुक सर, हियर्स अ पिक्चर ऑफ हम्प्टी डम्प्टी. ये देखिए पिक्चर है हम्प्टी डम्प्टी की. व्हाई सर ही लुक्स लाइक, ये ऐसा क्यों लग रहा है. ही लुक्स लाइक टर्न्स लार्ज पिक्चर ऑफ हम्प्टी डम्प्टी टुवर्ड्स थिंक टैंक एंड द ऑडियंस. ऑडियंस और थिंक टैंक की ओर वो पिक्चर दिखाते हुए ऊप कह रहा है. थिंक टैंक बोलता है स्क्रीमिंग एंड होल्डिंग हिज हेड, वो अपना सर पकड़ के जोर से गुस्साते हुए बोलता है इट्स मी, ये मैं हूँ. इट्स माय ग्रेट एंड माइटी बलून ब्रेन, ये मेरा ग्रेट और माइटी बलून ब्रेन है. वो हम्प्टी डम्प्टी के सर को खुद का सर बता रहा है. द अर्थलिंग्स हैव सीन मी, उन्होंने मुझे देख लिया है. एंड देयर आफ्टर मी, और वो हमारे पीछे हैं. हैड अ ग्रेट फॉल, और हैड अ ग्रेट फॉल का मतलब होता है कि वो हमें कैप्चर कर लेंगे, दैट इज वो हमारे मार्स को कैप्चर कर लेंगे. दैट मीन्स दे प्लान टू कैप्चर मार्स सेंट्रल कंट्रोल एंड मी, मुझ पर भी. इट्स एन इन्वेजन ऑफ मार्स, ये इन्वेजन ऑफ मार्स है नूडल, मतलब अब ये लोग मार्स के अंदर घुसने वाले हैं. प्रिपेयर स्पेस कैप्सूल फॉर मी, अब मुझे स्पेस कैप्सूल प्रोवाइड कराओ. आई मस्ट एस्केप विदाउट डिले, और मैं यहाँ से जल्द भागना चाहता हूँ बिना देरी किए. स्पेस पीपल यू मस्ट लीव अर्थ एट वंस, बट बी श्योर टू रिमूव ऑल ट्रेसेज ऑफ योर विजिट. द अर्थलिंग्स मस्ट नॉट नो दैट आई नो. Omega Iota and Oop rush about putting books back on shelves. Now Think Tank सबको अवेयर कर रहा है कि अब सारे जितने भी स्पेस पीपल हैं Iota, Oop, Omega, सब लोग यहाँ से अब जल्दी जल्दी भाग चलो, ताकि और इस तरह से भागना कि आप यहाँ पे बिल्कुल भी अपने रहने के आने के निशान ना छोड़ना. ट्रेसेस मतलब और कोई भी निशान ही ना छोड़ना है यहाँ हमारे आने के. अर्थलिंग्स को किसी भी तरीके से पता नहीं चलना चाहिए कि हम यहाँ आए थे. नूडल वेयर शैल वी गो सर, अब वो पूछ रहा है नूडल कि हम कहाँ जाएंगे सर. थिंक टैंक बोलता है 100 million माइल्स अवे फ्रॉम मार्स, हम बिल्कुल मार्स से भी दूर चले जाएंगे, मंगल ग्रह से भी और दूर चले जाएंगे. ऑर्डर द इन्वेजन फ्लीट, अब ऑर्डर मतलब इन्वेजन फ्लीट को ऑर्डर करो कि वो हमें यहाँ से ले जाए, ताकि वो हमें जो मार्स के और बाकी लोग हैं उन सबको भी कह दें कि जल्दी से जल्दी वो लोग प्लैनेट को छोड़ दें, मार्स को छोड़ दें. वी आर हेडिंग फॉर अल्फा सेंचुरी, अब हम अल्फा सेंचुरी की ओर बढ़ जाएंगे. 100 miles अवे, अब ये 100 million miles अवे, उससे भी और दूर 100 million miles दूर जाना चाहते हैं. ओमेगा आयोटा एंड ऊ रन ऑफ राइट एज नूडल हेल्प्स थिंक टैंक ऑफ लेफ्ट एंड द कर्टन क्लोजेस, और इस तरह से कर्टन क्लोज किया गया मतलब पर्दा गिर गया. स्पॉटलाइट शाइन्स ऑन हिस्टोरियन डाउन राइट, अब पर्दा गिर गया और हिस्टोरियन के ऊपर स्पॉटलाइट आ गई. नाउ हिस्टोरियन अब पूरी बात बता रहे हैं, आप डिस्कस कर रहा है ऑडियंस के साथ. एंड दैट्स हाउ वन डस्टी ओल्ड बुक ऑफ नर्सरी राइम्स सेव द वर्ल्ड फ्रॉम अ मार्शियन इन्वेजन, और ये बता रहे कि किस तरीके से इस नर्सरी राइम्स की बुक ने क्या सेव किया, मार्शियन इन्वेजन मतलब मार्स के लोगों को यहाँ अर्थ में इन्वेट करने से रोका. एज यू ऑल नो इन द 25th century 500 years after all this happened, we earthlings resumed contact with Mars. हमने फिर से contact किया Mars से Earth के लोगों ने. And we even became very friendly with the Martians. और हम काफी ज़्यादा Mars के लोगों से friendly हो गए हैं. But that time, great and mighty think tank had been replaced by a very clever Martian, the wise and wonderful Noodle. ठीक है, नूडल को मतलब बनाया गया, जो थिंक टैंक को हटाया गया, रिप्लेस किया गया, और नूडल को वहाँ का कमांडर इन चीफ बनाया गया, मेन हेड जो होता है वो बनाया गया. ओ यस वी टॉट द मार्शियंस द डिफरेंस बिटवीन द सैंडविचेस एंड बुक्स, और हमने मार्शियंस को सैंडविचेस और बुक्स के बीच की डिफरेंस भी बताई. वी टॉट देम हाउ टू रीड, उन्हें हमने बताया कि किस तरह से पढ़ा जाता है. एंड वी एस्टैब्लिश्ड अ मॉडल लाइब्रेरी इन देयर कैपिटल सिटी मार्सोपोलिस, वो बता रहे कि हम जो हिस्टोरियन है वो डिस्क्राइब कर रहे हैं चीज़ों को कि हमने एक मॉडल लाइब्रेरी भी बनाई है उनके सिटी कैपिटल सिटी में जिसका नाम है मार्सोपोलिस.
But as you might expect, there is still one book that the Martians can never bring themselves to read. You have guessed it, Mother Goose. She bows and exists, right? Now, अब वो बोल रहे हैं कि बोल रही है जो हिस्टोरियन है वो बोलती है कि मार्शियन सारी बुक सब पढ़ सकते हैं बट एक्सेप्ट कौन सी बुक मदर गूज इस बुक को छोड़ के वो सब पढ़ सकते हैं क्योंकि मदर गूज से वो डर चुके हैं ना मदर जो नर्सरी राइम्स थी वो बुक का नाम था ये तो इसको छोड़ के वो सारी बुक्स पढ़ सकते हैं क्योंकि इससे वो डर चुके हैं सो दैट्स ऑल फॉर टुडे थैंक्स फॉर लिसनिंग